हेलो दोस्तों, आज मेरे पास है रेड गियर की तरफ से आने वाला एक मैकेनिकल गेमिंग कीबोर्ड एंड एक गेमिंग माउस। फुल डिटेल बताऊंगा। एक कॉम्बो पैक है, बजट फ्रेंडली पैक है, लगभग 2500 के आसपास मुझे दोनों ही मिल गया। एंड चलो बाकी वीडियो में देखते हैं। तो दोस्तों अगर बॉक्स की बात करें तो आप देख सकते हो बॉक्स ठीक ठाक है। एंड बॉक्स में कुछ स्पेक्स बताया गया है, डुअल शॉट की कैप्स, मेटल बॉडी एंड बाई स्पेक्ट्रम मोड है और रेस्ट पैड है, एंटी घोस्ट कीबोर्ड है एंड बाकी सारा मैं बताऊंगा। और गेमिंग कॉम्बो में ये वाला माउस आता है जो कि रेड गियर का A10 गेमिंग माउस है। इसको भी दिखाऊंगा। रेड गियर शैडो ब्लेड मैकेनिकल कीबोर्ड जो कि एक गेमिंग कीबोर्ड भी है एंड उसके साथ जो रेड गियर A10 गेमिंग माउस। इसका जो बिल्ड क्वालिटी है प्लास्टिक का बिल्ड क्वालिटी है एंड एक 2400 DPI वाला माउस है। और दोस्तों पूरा का पूरा जो केबल है प्लेन केबल है एंड केबल का क्वालिटी अच्छा है और एक सिल्वर कोटेड पिन है एंड एक लाइट वेट माउस है। और आप देख सकते हो RGB के साथ आने वाला माउस है। ये ऑटोमेटिक कलर चेंज करता है एंड आप कलर को ऑफ कर सकते हो। नाइट में आप चाहो तो कलर को ऑफ करोगे तो DPI को प्रेस करके रख देना और ऑटोमेटिक RGB ऑफ हो जाएगा और फिर से ऑन करना है तो DPI को फिर से प्रेस कर देना। आप देख सकते हो एक हल्का फुल्का अच्छा खासा गेमिंग माउस है। एंड इधर आपको टोटल कीज़ मिल जाता है 4 कीज़, एक लेफ्ट राइट और जो ये बॉल वाला ट्रैक बॉल है और उसके साथ DPI स्विच। दोस्तों अब बात करते हैं इस वीडियो का मेन मेंबर, द कीबोर्ड। ये वाला कीबोर्ड मैंने ऑलरेडी पाम रेस्ट को अटैच करके रखा है। आप देख सकते हो इसको आप डी अटैच भी कर सकते हो। डिटैच का आपको 2 पिन मिल जाएगा। इधर बैक साइड में आपको 2 पॉपअप मिल जाता है जो कि कीबोर्ड के टाइपिंग एक्सपीरियंस के लिए अच्छा रहेगा। बिल्ड क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है और उसके साथ साथ गोल्ड प्लेट में आता है ये वाला USB पिन जो कि काफ़ी बढ़िया होता है एंड ब्रेडेड केबल है जो कि पर्सनली मेरा फेवरेट केबल होता है वाइट कोई भी प्रोडक्ट में। और दोस्तों एक फुल साइज मैकेनिकल कीबोर्ड है जो कि न्यूमेरिक पैड के साथ भी आता है। क्लिकी ब्लू मैकेनिकल स्विच के साथ आता है, आप साउंड सुन सकते हो। दोस्तों थोड़ा सा नॉइस करेगा क्योंकि ब्लू स्विच है, रेड होता थोड़ा कम नॉइस करता। आपको बाई स्पेक्ट्रम RGB मोड मिल जाता है। आप फंक्शन प्लस प्रिंट स्क्रीन की को दबाकर जो तरह तरह का RGB मोड होता है उसको आप चेंज कर सकोगे एंड बहुत सारा है RGB का मोड। और दोस्तों अगर एक्स्ट्रा कीज के बारे में बात करें तो आपको G सीरीज का कीज मिल जाता है, M का सीरीज M ऑन और M2 कीज मिल जाता है। उसके साथ साथ आपको एक नॉब मिलता है जो कि वॉल्यूम बटन का काम करता है और वॉल्यूम अप डाउन होता है नॉब के थ्रू। और दोस्तों और भी काफ़ी सारा फंक्शन है जैसे कि आप कीबोर्ड का जो RGB कलर है उसका ब्राइटनेस अप डाउन कर सकते हो एंड RGB का जो फंक्शन है उसका रिदम चेंज कर सकते हो। ये वाला कीबोर्ड कनेक्टेड है मेरे लैपटॉप से एंड ये कीबोर्ड काफ़ी सारा एंटी घोस्टिंग कीज़ के साथ आता है। इसका एंटी घोस्टिंग कीज़ चेक करेंगे, आप देख सकते हो डिस्प्ले में। एक साथ में की प्रेस करूँगा, देखो एक साथ बहुत सारा स्विचेस काम कर रहा है। मैकेनिकल कीबोर्ड का एंटी घोस्टिंग स्विचेस काम कर रहा है। दोस्तों अगर आप भी बाई करना चाहते हो तो नीचे डिस्क्रिप्शन में लिंक है, उधर से आप बाई कर सकते हो। एंड वीडियो पसंद आए तो लाइक करो एंड प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दो। मिलते हैं एक न्यू वीडियो न्यू टॉपिक के साथ, तब तक के लिए टाटा।